अस्सलाम वालेकुम अमजद भाई। वालेकुम सलाम यासर भाई। क्या हाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। काफ़ी कस्टमर्स की डिमांड थी कि लेडीज स्ट्रेटनर ये रोलर वगैरह दिखा दें इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो क्या दिखाने जा रहे हैं? इधर आपको पहले स्ट्रेटनर दिखा देंगे। अच्छा। स्ट्रेटनर है, रोलर है, क्रिम्पर है, ये ड्राइव वगैरह है, अच्छा, एप्लीटर वगैरह है। तो पूरा सेटअप पड़ा हुआ है। जी जी। अच्छा, तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या दिखाने जा रहे हैं? फर्स्ट आप ये स्ट्रेटनर आपको दिखा देंगे। अच्छा। ये बिब्लिस कंपनी का है। अच्छा। कॉलेज यूज़ के लिए प्रोफेशनल है। अच्छा जी। इसमें 980 टप है। अच्छा। ये अंदर से भी देख लें, ये केराटिन में है। अच्छा। ये LED वाला डिजिटल है। अच्छा, ठीक है। ठीक है, ये सिर्फ स्ट्रेट करेगा। अच्छा। इसमें इधर आ जाएं तो अच्छा, नेक्स्ट क्या दिखा रहे हैं? ये नेक्स्ट आपको ये स्ट्रेटनर है, जिसमें स्ट्रेटनर भी है, रोलर भी है। अच्छा। इसको ब्रेक स्ट्रेटनर कहते हैं। ये 3 शू में है। अच्छा। अगर लाइट तेज़ भी होगी तो ये इसका फ्यूज जलेगा। अच्छा। स्ट्रेटनर को कुछ नहीं होगा। ये बायर के होते ज़्यादातर हमारे। ये इसके क्लिप हैं 2, ये स्टेप हैं इसके। ये स्ट्रेटनर है LED वाला। ठीक है। ये देखिए। अच्छा। अच्छा, इनकी फिर क्या प्राइस लगाई दोनों की? ये वाला ये मार्केटिंग जो है ना 5000 6000 इसकी रिटेल है। अच्छा। ये आपको होलसेल में 35 का पड़ेगा। 3500 में लगेगा। जी, 3500। और जो दूसरा वाला दिखा था फर्स्ट पे, ये वाला ये आपको पड़ेगा 4500। 4500 में। इसकी 8000 रिटेल है। अच्छा, ये होलसेल रेट है। ठीक है। और इसमें ये कि ये सिर्फ स्ट्रेट करेगा, ये रोल और स्ट्रेट दोनों करेगा। ये दोनों 2 in 1 है। 2 in 1 है जी। चलो ठीक है। ये हैवी कॉलर लेके जाते हैं। इसके साथ अच्छा। अपना ग्लव्स है। इसका अच्छा। अपना कवर है। ये इसका ग्लव्स पड़ा हुआ है। अच्छा। ये जो अच्छी चीज़ होती है उसके साथ कंप्लीट बॉक्स आती है। ये इसका अच्छा। कवर है इसका। उसका फिर पूरा सामान आता है? जी, पूरा सामान है। अच्छा, इसके बाद क्या दिखा रहे हैं? तो इसके बाद नेक्स्ट रोलर। अच्छा, ये कैमी वालों का है? ये कैमी का है। अच्छा। वारंटी के साथ 1 ईयर की इसकी वारंटी होती है। अच्छा, 1 साल की गारंटी भी है? चीज़ें मैं दिखाऊंगा वारंटी बनेगी। अच्छा। ठीक है। इसमें कि 2 नंबर आपको कुछ चीज़ नहीं दिखानी। ये फर्स्ट मेरी वीडियो है। अच्छा। कस्टमर को चीज़ें मैं अच्छी देना चाहता हूँ ताकि कस्टमर दोबारा भी बने। अच्छा। ये भी डिजिटल है, रोलर है। अच्छा। ये कुछ सेकंड में गर्म होगा। अच्छा। कुछ सेकंड में। जो अभी पॉलर लेते हैं ना, ये वो रोलर है। अच्छा। अच्छा, इसकी तार माशाल्लाह काफ़ी लंबी तार है। जी जी। क्या प्राइस दी इसकी भाईजान? इसकी जो आम जो मार्केट में रेट है 4500 5000 ओपन रेट है इसकी। अच्छा। लेकिन हमारी फर्स्ट वीडियो है ताकि हम रेट कस्टमर को कम दें। अच्छा। ये मार्केट कस्टमर के लिए, अपने कस्टमर के लिए 3000 रुपये। 3000 में देंगे, 1 साल गारंटी के साथ। 1 ईयर वारंटी के साथ। ठीक है, चलो जी, 1 ईयर वारंटी के साथ आ गया। कैमी वालों का है, सिर्फ 3000 में। अच्छा, नेक्स्ट क्या दिखा रहे हैं? ये रेमिंटन का रोलर है। अच्छा। ये केराटिन है। ठीक है। अच्छा। सिरेमिक में है। ठीक है। इससे बाल डैमेज नहीं होते, बालों में शाइनिंग आती है। इसकी 1 ईयर की वारंटी है। अच्छा, वारंटी काफ़ी के साथ आपने दी हुई है? जी जी। हम असल में चीज़ें अच्छी रखते हैं ताकि कस्टमर डिमांड लेके आए। ये इसके वायर भी देख लें, ये बड़े वायर वाली है। अच्छा। मोटी वायर है इसकी। ये रोलर अंदर से भी आप देख लें, क्वालिटी खुद आप दे लें। अच्छा जी। ये केराटिन होता है। केराटिन में है जी। इसके स्ट्रेटनर, ड्राई, बैक सीटर। अच्छा। सेट हमारे पास पूरा सेट है। जी। और ये कितने में दे रहे हैं व्यूअर्स को? ये व्यूअर्स को देंगे हम 35 का फाइनल। 3500 में देंगे, 1 साल गारंटी के साथ।
अच्छा, इसके बाद हम ये चीज़ दिखा रहे हैं नेक्स्ट। ये रोलर है ऑटो। अच्छा ये आपको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ और चला के भी आपको चेक कराऊंगा। अच्छा, ये मैं आपको चला के भी चेक करा देता हूँ, या इसको कहते हैं ऑटो रोलर। अच्छा जी, मैं आपको ये चेक भी करा देता हूँ। ये इसकी क्लिप है। अच्छा जी, ये इसकी कॉम पड़ी हुई है। अच्छा और ये आपको मैं चला के भी चेक करा देता हूँ कि इसकी क्वालिटी क्या है। ये देखें, ये इसको कहते हैं ऑटो रोलर। ये दोनों साइड पे मूव करेगा। अच्छा और जी, ये 7 हीट अप हो रहा है। अच्छा इसको टोटल 30 सेकंड आपने गर्म करना है। अच्छा। उसके बाद आप 24 घंटे फोन में। अच्छा, फिर जितना मर्जी करें। जी, जितनी मर्जी करते रहे। अच्छा, तो क्या प्राइस दिखा लिए व्यूअर्स के लिए? ये विविड्स के लिए 1850 है। 1850 में ऑटो में, और इसमें वैरायटी बाकी जो व्हाट्सएप पे दिखाएंगे फिर आपको नंबर मेंशन होगा। इंशाल्लाह, क्यों नहीं, ज़रूर। अच्छा, ये नेक्स्ट पैनासोनिक का स्ट्रेटनर है। अच्छा, ठीक है, ये भी रोल भी करेगा, स्ट्रेट भी करेगा। स्ट्रेट दोनों में ये इसमें। दोनों काम करेगा। ये आपको ओपन करके चेक करा तो इसको, ये भी डिजिटल है। ठीक है, केराटिन अच्छा सेरेमिक में है। ये इसकी वायर है, वायर की क्वालिटी से अंदाज़ा ले लें। और ये स्ट्रेटनर है, ये रोल भी करेगा, स्ट्रेट भी करेगा, ये दोनों काम करेगा। अच्छा, ये पैनासोनिक में आ गया जी। और इसकी क्या प्राइस दिखा लिया भाईजान ने? ये 4500। 4500 में निकाला पैनासोनिक का। अच्छा, नेक्स्ट ये स्ट्रेटनर है। अच्छा ये फुल हीटअप में है। अच्छा जी, 465 इसकी हीटअप है। अच्छा ये देखें, ये बहुत हैवी स्ट्रेटनर है। ये इंशाल्लाह आप यूज़ करेंगे तो आपका अंदाज़ा हो जाएगा कितना हैवी स्ट्रेटनर है। ये ज़्यादातर बाहर के होते हैं। अच्छा ये बाई चांस इधर आ जाते हैं। अच्छा जी, तो जिसको भी दिया है अल्हम्दुलिल्लाह दुआ दे रहे हैं। ठीक है जी, ये ऐसे स्ट्रेटनर है, ठीक है। फॉलो यूज़ में बहुत हैवी यूज़ है। ये भी रोल भी करता है, स्ट्रेट भी करता है। ये अच्छा, दोनों आपका काफ़ी तरह 2 in 1 में दिखा रहे हैं जितने भी है। जी, 2 in 1 में। और क्या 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 प्राइस निकाला आपने इसका? ये 6500। 6500 में निकाला हुआ टच में। जी, इसकी रिटेल है 12000 रुपये। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन व्यूअर्स के लिए 6000। एक ये स्ट्रेटनर है। अच्छा स्ट्रेटनर तो आपने बहुत देखे होंगे, लेकिन ये अलग स्ट्रेटनर है। ये किंग आर्टिकल है। जी, ये टच वाला है। टच वाले तो आपने मोबाइल देखे होंगे, ये अच्छा। टच वाला स्ट्रेटनर भी मेरे पास टच वाला स्ट्रेटनर भी आ गया। ये क्वालिटी आप देख लें। ये 3 शू में इसमें फ्यूज़ लगा होता है। ये बहुत अच्छा। हैवी क्वालिटीज़ होती है ना। ये तो फ़ायदा होता है 3 शू का। जी, इसकी पैकिंग से आप अंदाज़ा ले लें इसकी क्वालिटी कैसी होगी। अच्छा और ये स्ट्रेटनर है, ये टचेबल है। ये आपको मैं चला के भी चेक करा देता हूँ अच्छा, ताकि आपको भी यकीन हो जाए कि टच मुतमईन हो जाए कस्टमर्स के कौन सी चीज़ दिखा रहे हैं। ये आप क्वालिटी भी देख लें। और ये कुछ सेकंड में गर्म होंगे, कुछ सेकंड, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, कुछ सेकंड में गर्म। ये आपके सामने लाइट चल गई, ये आपने प्रेस करने हैं अच्छा इस बटन को। ये लाइट्स आ गई हैं इसकी, ये इसके कंट्रोलेबल है। ये आप फुल कर दें इसको, जितना आप चाहते हो कर और सकते ये हैं। देखिए ये गर्म हो चुका है। ये टोटल 5 सेकंड में गर्म होगी। अच्छा, ये आप अंदाज़ा ले लें क्वालिटी कैसी है इसकी। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी वीडियो दिखा रहे हैं हमारे अमजद भाई। तो अमजद भाई क्या प्राइस निकाली यूट्यूब के लिए फिर? ये 35 3500 में। जी, 3500 में टचेबल। टचेबल, कुछ सेकंड में गर्म होगा। अच्छा माशाल्लाह, देखें चीज़ें आपको वो दे रहे हैं। ये रेट मार्केट में ये रेट नहीं होता। मार्केट में बार्गेनिंग भी होती है, अच्छे ऊपर रेट होते रहते हैं, मगर व्यूअर्स के लिए घर में मिल जाएगा डिलीवरी चार्जेस के साथ, और बहुत ही मुनासिब रेट में दिखा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ 3500 में। इंशाल्लाह चीज़ें आपके पास आएंगे तो कस्टमर्स बनेंगे ये दोबारा के लिए। अच्छा, नेक्स्ट आपको ऐसा स्ट्रेटनर दिखा रहा हूँ। इसके बिल्कुल इससे आप ट्रिम भी कर सकते हैं, स्ट्रेट भी कर सकते हैं, रोल भी कर सकते हैं। अच्छा, वो आप देखें, ये क्वालिटी है। ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी, कर्ल एंड स्ट्रेट कॉन्फिडेंस जी। 2 in 1। ये बहुत ही अच्छा स्ट्रेटनर है। ये आप अंदर से भी देख लें। ये इसके अपने कवर भी है, ग्लव्स भी हैं साथ। पूरा सामान दिया हुआ है ये फिर। पूरा सेट होता है। ये देखें, ये इसकी क्वालिटी है। अच्छा और ये देख सकते हैं आप, ये माशाल्लाह। लॉक लगा हुआ है। लॉक आपने ओपन करना है, साथ साथ से इंशाल्लाह दिखाएंगे। अच्छा, ऐसा ऐसा और भी वैरायटी निकल रही है फिर। वैरायटी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत है। अच्छा। अभी कुछ भी नहीं है। अच्छा,
ये भी डिजिटल है। अच्छा जी। LED इसमें लगी हुई है अपनी, LCD इसमें अच्छा, आपको शो होती रहेगी इसमें कितने % इसमें हो रही है। और तो बाकी वैरायटी फिर तो व्हाट्सएप पे फिर गाहक को दिखाएंगे ना, चला के भी दिखाएंगे, सब कुछ करेंगे। व्हाट्सएप पे इंशाल्लाह रब्ता करेंगे। अच्छा, तो क्या प्राइस निकालिए भाई ने? ये वाला मिल जाएगा 4000 की। 4000 में, 4000 में मिल जाएगा डबल में, 2 in 1 में। क्रिम भी आप कर सकते हैं। ये 3 in 1 है, क्रीम भी कर सकते हैं। एक लेडीज आपको एप्लेटर दिखाऊंगा। अच्छा, एप्लेटर दिखा रहे हैं जी एप्लेटर है, ये आप देख लें, ये सिंगल है एप्लेटर, लेडीज एप्लेटर है। अच्छा, लेडीज एप्लेटर जी, ये आपको ओपन करके चेक पर कर, ये देखो ये वाला, ये डबल स्पीड में है। अच्छा, और ये जट से बाल निकालेंगे। अच्छा जी, जट ये 7 की तार आ गई। ये देख लें, ये 1 स्पीड है, ये 2 स्पीड है, ये इसकी क्वालिटी है। अच्छा जी, जो चीज़ देंगे इंशाल्लाह वारंटेबल देंगे, अच्छा 2 नंबर नहीं दीजिए। ठीक है, जो चीज़ दिखाएंगे वही चीज़ भिजवाएंगे। ठीक है, ये सबसे ज़बरदस्त क्वालिटी होती है, इंसान खींच के ये। आराम दिखाएंगे। अच्छा, अखलाल अल्हम्दुलिल्लाह, जो चीज़ दिखाएंगे ये भिजवाएंगे, वही भिजवाएंगे। ना हुआ तो वापस भिजवाएंगे। ठीक है, और क्या प्राइस निकालिए फिर अमजद भाई ने इसकी? ये है 1350। 1350 में डबल स्पीड के साथ लेडीज़ एप्लेटर। अच्छा, इसके बाद ये सिंगल था, इसके अच्छा। बाद आपको मैं दिखा रहा हूँ 2 in 1। 2 in 1 में दिखाएंगे। इसमें ये कि लेडीज़ तो है ही है, साथ जेंट्स भी है। जेंट्स भी है। जी जेंट्स भी है, ये देखो इसमें ये कि ट्रिमर भी है, शेवर भी है एंड एप्लेटर भी है। अच्छा जी, ये 3 in 1 है, इसको 2 in 1 ना गिने, 3 in 1 गिने। ये देखें, ये देखें, ये एप्लेटर है, ये भी डबल स्पीड में है, ये 1 स्पीड है, ये 2 स्टेप है इसका। अच्छा, और ये लेडीज़ के लिए और ये है जेंट्स के लिए। ट्रिमर दोनों साइड पे अच्छा, एंड शेवर जो ट्रेडिंग जड़ से ख़त्म कर देता है। अच्छा। ये काटने वाला है, वो निकालने वाला है। अच्छा, ये जेंट्स भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, ये साथ चार्जिंग भी इसकी आ गई ये है। चार्जिंग है, इसका कवर पड़ा हुआ है, अच्छा, फुल सेट में है। ये 3 in 1 फिर कितने में दे रहे हैं? ये आपको पड़ेगा 1850। 1850 में, जी, वो भी 3 in 1 में। रेट बताएंगे। माशाल्लाह, देखें अमजद भाई वो रेट निकालें जो घर बैठे हुए सहूलत के साथ आपको मुनासिब रेट में मिलेंगे, चीज़ वही बेचेंगे जो दिखाई जा रही जो है। दिखाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट अच्छा, इसमें ये है, ये भी 3 in 1 है, लेकिन इसमें है कि फुट मसाजर भी है, अच्छा, एप्लेटर भी है जेंट्स के लिए भी और फुट मसाजर भी है। अच्छा, ये देख लें आप ओपन करके, ये फुट मसाजर है साथ। अच्छा, इसकी क्वालिटी भी आपको दिखा देता हूँ, ये उससे भी बेस्ट है फिर, डबल स्पीड में क्वालिटी आप खुद देख सकते हैं। ये लेडीज़ के लिए, ये जेंट्स के लिए। अच्छा, जेंट्स के लिए भी रहता है। चलिए, एक तीर से 2 शिकार हो रहे हैं फिर आगे। जी, अच्छा, ये साथ चार्जिंग भी आ गई है। चार्जिंग है, ब्रश पड़े हुए हैं इसके, अच्छा, अपनी कर्लडाक पड़ी हुई है बीच में। चलो ठीक है। इसमें ये हमारे पास 4 in 1 भी है, 5 in 1 भी है, पूरे साइड आप दिखा सकते हैं। हाँ, फिर वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, फिर बाकी चीज़ व्हाट्सएप पे फिर इस वजह मेंशन से मैं करते सारा हैं। कुछ नहीं दिखा सकता हूँ। ये देख लें, अच्छा, ये फुट मसाजर भी है इसमें, ये 4 in 1, इसमें आईब्रो यूज़ भी है, आईब्रो यूज भी है। आईब्रो यूज़ भी है, जेंट्स भी है, लेडीज़ भी है। चलो ठीक है। इसमें ये ब्राउन सिल्क एप्पल की भी हमारे पास है, अच्छा, सिल्क एप्पल 7 भी है हमारे पास, 2 in 1, 3 in 1, अल्हम्दुलिल्लाह वैरायटी सारे पड़ी होती है अच्छा। हमारे पास। दुकान छोटी है मगर वैरायटी सारे मिल जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह। स्टॉक तो पड़ा होता है, पीछे गोदाम से भी आ जाता है, उसका तो कोई टेंशन नहीं होता, मगर चीज़ें वही दिखाई रहे हैं जो बड़े बड़े मॉल से भी लेंगे ना तो इसी तरह चीज़ मिलेगी आपको, मगर ये घर बैठे सहूलत के साथ ये चीज़ आ जाए। इधर हमने सिर्फ ये कि डिस्प्ले की हुई है, अच्छा। 2 पीस 3 पीस। हाँ जी, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे गोदाम में सारा माल होता अच्छा। है। माड़ों पे भी हम देते हैं, सेब मार्ट पे, अच्छा, जोन से लाहौर पे, जिधर जाए इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम स्टोरों पे भी माल दे रहे हैं, अच्छा, होलसेल करते हैं। अच्छा। इसके बाद क्या दिखा रहे हैं फिर? इसके बाद आप ये स्टेटनर तो आपको मैंने वैसे काफ़ी दिखाई हैं। अच्छा, इसमें जोन सा ब्रांड किंग अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास है, अच्छा। क्यूने का है, रेमिंटन के हैं, जीमी के हैं, जो लोकल से भी हैं, कीमी अच्छा। के भी हैं, अच्छा फिलिप्स के रेमिंटन हैं। के भी हैं। इसमें रेमिंटन का ये पड़ा हुआ है मेरे पास सेट, अच्छा, इसलिए आप अगर वीडियो में हम ज़्यादा नहीं बना सकते, बहुत ओवर हो जाएगी। ये 4 in 1 है, 4 in 1 है। इसमें 3 क्रिम्पर है, अच्छा। जैक के लिए, एक सेटनर होता है इसमें। अच्छा, ये 4 in 1 सेट है, ये अच्छा, केराटिन जो कॉलर में यूज़ हो रहे हैं। चलो। आप दिखा सकते हैं नाम इनका, ट्रेडिंग प्रोडक्ट है इनकी। ये फुल सेट है। अच्छा, इसके सिंगल रोलर भी हमारे पास हैं, सेटनर भी है, सिंगल वैक्स सीटर होते हैं इसके, सिंगल क्रिम्पर भी होते हैं इसके, पूरा सेट है हमारे पास। अच्छा, अगर एक साथ में लेंगे सेट भी है, अच्छा। अगर सिंगल लेंगे तो सिंगल भी हमारे पास होती है। चलो ठीक है।
तो इसमें ये कि जो लेडीज शेवर वगैरह आपको दिखा दिए, इस तरह हमारे पास मसाजर होते हैं बहुत हैवी किस्म के, अच्छा जो पार्लर यूज़ में चलते हैं, बहुत हैवी किस्म के होते हैं। लोकल हम नहीं रखते हैं, साफ सी बात है, ये फ्रंटेबल हमने रखे हैं। चलो चार्जेबल। हाँ, ये क्रिम्पर है। अच्छा, इसमें जौन से ब्रांड के कहेंगे वो इंशाल्लाह आपको मैं फिलिप्स का है, रेमिंगटन का है। ये तो कुछ चंद मैंने मॉडल अच्छा, सामने रख दिए। अच्छा, इसमें बहुत सारे नाम है हमारे, बहुत सारे नाम। वीडियो की वजह से मैं आपको फुल नहीं दिखा सकता। ठीक है, फिर बाकी वो तो व्हाट्सएप पे मिलेंगे। व्हाट्सएप पे इंशाल्लाह सारी वैरायटी आपको दिखाएंगे। ये देख लें, ये फिलिप्स कंपनी का क्रिम्पर है। ये जिगजैग, कोई क्रिम्पर कहते हैं, कोई जिगजैग कहते हैं। ये क्वालिटी देख लें आप खुद। ये 950 हीट अप में है। अच्छा, पहली बात ये है, ज़्यादातर 230 450 होते हैं, ये 950 है। अच्छा, फुल हैवी है। ठीक ये है। कुछ सेकंड में गर्म होगा। ये कि इससे क्रिम्प रहेंगे, अच्छा, खत्म नहीं होंगे क्रिम्प। ये नहीं कि 5 मिनट बाद खत्म होगी। अच्छा, वो 2 नंबर होगा। अच्छा, तो ये इसकी वायर है, क्वालिटी देख लें सारा। अच्छा, पूरा फंक्शन इस्तेमाल हो सकता है। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये बहुत आज हैवी किस्म की होती है। अच्छा, इसके बाद क्या दिखाएंगे? रेमिंगटन का दिखाएंगे। रेमिंगटन में अच्छा, वो इसकी 950 थी, उससे भी प्लस है मेरे पास। अच्छा, 980 हीट अप, 980 में। 980। ठीक है, ये रेमिंगटन का केराटिन में, ये आप देख सकते हैं। वो कहते हैं ना बहुत ही अच्छा किस्म की चाहिए, जो उन्होंने मतलब 24 घंटे यूज़ करना। अच्छा, एक तो 12 घंटे, 24 घंटे यूज़। अच्छा, ये जो सबसे ऊपर हो गया फिर। ये बहुत हैवी किस्म के होते हैं। ये देख लें आप क्वालिटी खुद। ये इसकी LED लगी हुई है, इसमें आपको शो होगी टेम्परेचर। ये इसकी वायर है, क्वालिटी खुद आप देख सकते हैं। अच्छा, ठीक है, इंशाल्लाह दिखने में भी आपको अच्छे लगेंगे, जब आप यूज़ करेंगे तो उससे डबल और अच्छे लगेंगे। डबल और अच्छे लगेंगे। ठीक है, दिखने में इंशाल्लाह आपको अच्छे। जिनको चाहिए तो शॉप में भी आ सकते हैं। शॉप का एड्रेस भी नीचे दिया हुआ है हमने। इसमें क्रिम्पर वो है, ये पड़े हुए क्रिम्पर, ये 750 क्रिम्पर है। अच्छा, हीट अप में है। ये क्रिम्पर की वैरायटी है। कुछ मैंने 4 मॉडल रखे हैं आपके सामने। मॉडल तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास अच्छा, तो सिर्फ चंद 4 सैंपल है ना, फिर बाकी तो व्हाट्सएप पे दिखा दीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी है। अच्छा, ये आप दुकान को ना देखें, वैरायटीज देखें, अच्छा, तो तो क्वालिटी भी जाया करें इंशाल्लाह। ये 750 हीट अप है। अच्छा, इसके क्रिम्पर भी देख लें, क्वालिटी शाइनिंग देख लें, ये शाइनिंग वाले होते हैं। ये चलो, बहुत ही ठीक अच्छी है। क्वालिटी के, कुछ सेकंड में गर्म होंगे। अच्छा, अच्छा, भाई ने क्या प्राइसेस निकाली इनकी? इनकी ये कि ये आपको पड़ेगा 4500 का। अच्छा, ये वाला पड़ेगा रिमेंटन का, ये भी 45 का ही पड़ेगा। 4590 वाला। जी उससे प्लस है। अच्छा। लेकिन ये भी इसी रेट का पड़ेगा, 45 महंगा है उससे, उसी रेट का पड़ जाएगा। अच्छा, इसमें ये वाला है, ये 2000 रुपये का है। ये 2000 का मिलेगा बर्बरिस वाला। ये मार्केटिंग 3500 4000 रिटेल है हाँ इनकी। जी, इनके समझ इसको डबल कर दें, ये इनकी मार्केटिंग है। अच्छा, मैं आपको सिंगल बताऊंगा। चले ठीक है। फर्स्ट वीडियो है मेरी इस पे। फर्स्ट वीडियो की वजह से सेल लगाई हुई है। ये कीमी ब्रांड के होते हैं, इसमें इसके बहुत अच्छे क्रिम्पर हैं, गारंटेबल, काम ना करे वापस भिजवाएं। अच्छा, जी, वो 2 नंबर आपको नहीं दिखाऊंगा, जो चीज़ इंशाल्लाह दिखाऊंगा वही भिजवाऊंगा, और 2 नंबर दिखाऊंगा भी नहीं। भेजने को तो छोड़ें, दिखाऊंगा भी नहीं। ये देखिए, ये क्रिम्पर है, ये इसको कहते हैं मिनी क्रिम्पर। मिनी क्रिम्पर। जी, छोटे क्रिम्पर है, जिगजैग में। अच्छा, घर यूज़ के लिए चल सकते हैं, बहुत अच्छे हैं। कैजुअल के इस्तेमाल के जी, लिए। वो पॉलो यूज़ में ज़्यादा चलते हैं। अच्छा। घर पे भी चला सकते हैं, पूरी फैमिली यूज़ करें, अच्छा, लेकिन बहुत हैवी होते हैं। अच्छा, होम यूज़ के लिए सबसे बेस्ट होते हैं। तो क्या प्राइस निकाली भाई ने? ये 1500 1500 में 1500 का होलसेल रेट में। होलसेल रेट। चले, रेट आपके से विज़िट हमने काफ़ी किया हुआ मार्केट में, मगर मुझे ख़ुद आपके रेट मुनासिब लगे तो हमने कहा चले वीडियो बना लें। तो हमारे चैनल में पहले से इलेक्ट्रॉनिक्स की वीडियो नहीं थी, तो मैंने कहा था उनकी वीडियो बनाऊं, जब पहली वीडियो बनाऊं और अच्छे बनाऊं, तो मैं आपके पास ही आ गया था। मुझे खुद ही अंदाज़ा था कि वैरायटी यहाँ पर पूरा मरकज़ पड़ा हुआ इनमें है। अगर कहेंगे वो भी मिलेंगे मार्केट। अच्छा, 2 नंबर कॉपी भी मिल इसी सकती है रेट पे, इसी रेट में? इससे थोड़े से ऊपर ही होंगे। अच्छा। प्लस ही होंगे, नीचे नहीं होंगे। अच्छा। लेकिन कॉपी 2 नंबर होगी, उसकी वारंटी वगैरह नहीं होती। देखिए आप, ये जो क्वालिटीज है ना, ये समझे डबल रेट को उसको कर दे, जो मैं बता रहा हूँ। अच्छा। डबल करके इस रेट के ये बिकते हैं। अच्छा, पहले तो ये कि दुकानदार कोई दिखाते नहीं, क्योंकि इतने महंगे हैं, अच्छा, इसमें इतनी मार्जिन नहीं बचती। उनमें एक क्वालिटी, उसमें एक प्रॉफिट हो जाती है 2 नंबर में। ठीक है, आपको पता है जेन्युइन चीज़ में तो प्रॉफिट नहीं होता। वो तो फिर सेल ही होती है। अल्हम्दुलिल्लाह हम दुकानदारी आज की नहीं है, बहुत पुरानी है। टमाटो स्टोर पे देते हैं माल, अच्छा, तो अच्छी चीज़ भेजेंगे तो इंशाल्लाह डिमांड आएगी, इंशाल्लाह। और अल्लाह इंशाल्लाह देगा।